एक ऐसा परिंदा जो किसी भी जानवर यहाँ तक के इंसानों को भी मार सकता है। ये परिंदा उड़ तो नहीं सकता लेकिन दौड़ता बहुत तेज है। शायद आपके जहन में शुतुरमुर्ग का नाम आ रहा होगा, लेकिन नहीं, आप गलत हैं। ये शुतुरमुर्ग नहीं है, बल्कि इस परिंदे का नाम कैसोवरी है। ये परिंदा बहुत ही शर्मीला होता है, लेकिन अगर एक बार इसको गुस्सा आ जाए तो फिर इससे बचना बहुत मुश्किल है। इसका वजन 70 किलो तक हो सकता है और ये हवा में 7 फीट ऊंची छलांग भी लगा सकता है। अगर आप भी इस परिंदे को देखना चाहते हैं तो आपको नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया के रेन फॉरेस्ट में जाना होगा, क्योंकि ये परिंदे वहीं पर पाए जाते हैं।